हाँ, जब ये बड़ा अच्छा होता है, माता जी घर में रखा हुआ है, पूरे से प्रसाद खाता है। हरे कृष्णा, हमें थाली बाटी खा रहे हैं। बोलो जय, बोलो हरि बोल। अभी अभी भूख लगा इसलिए खा रहे हैं। बोलो हरे कृष्णा। सब्जी लेगा? सब्जी खाएगा? सब्जी और क्या खाता है? रोटी रोटी हरी हरी स्पेशल है, ले लो। बोलो हरे कृष्णा। रोटी खाना है? चटनी क्या लोगे? अचार खाएगा? अचार? मिर्ची खाएगा? मिर्ची? हाँ, वो थोड़ा सा खाएगा। हाँ, एक मिनट, एक मिनट।